Hello students, let's see the chemistry solutions for class 7th. Question 11. Observe the flow chart given below and answer the questions that follows. Magnesium plus oxygen heat gives A. So when magnesium reacts with oxygen, it gives MgO, magnesium oxide. Now this A is dissolved in water, that means MgO is dissolved in water to give magnesium hydroxide, MgOH whole twice. And red litmus solution gives C. This MgOH whole twice is base. And base kya karte hain? Red litmus paper ko, red litmus ko will change into blue color. Now let's see the options. C indicate the red litmus when added to B. No change in color occur. Option is wrong. Red se kya ho jana chahiye? Blue ho jana chahiye. Red litmus when added to B change to blue. Option B. Red litmus when added to B changes to green. Wrong. Red litmus when added to B, it gives a colorless solution. Wrong. Option B is the correct answer. Kyunki MgOH whole twice is a base that changes red litmus paper into blue. Let's do the next question. If you perform an experiment barehanded and you realize that your palm has become slippery, the most probable reason for this that you have dropped slippery. ये किसकी प्रॉपर्टी होती है? ये प्रॉपर्टी होती है बेस की, स्लिपरी एंड सोपी इन टच. सोपी इन टच ये किसकी प्रॉपर्टी होती है? ये बेस की प्रॉपर्टी होती है. नाउ लेट्स सी द ऑप्शंस. सोडियम हाइड्रोक्साइड ऑन योर हैंड्स, यस माइट बी पॉसिबल. सोडियम हाइड्रोक्साइड इज अ बेस. नेक्स्ट ऑप्शन, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, नो इट इज एन एसिड. Sodium chloride, it is a salt. None of these, no. So option A is the correct answer. Sodium hydroxide एक base है, वो accidentally आपके hand पे spill हो गया है और इसकी वजह से आपका hand कैसा हो गया है? Slippery तो हो गया है, because it is the property of base. Okay, so let's see the question number 13. The different forms of water are given here. Arrange them in the order of their characteristics given below. Demineralized water, rain water, potable water, saline water and the aquifer. Water fit for drinking purpose, that is potable water. That is A. Underground water that can be made accessible using a well, that is aquifer. So this one is B. Water containing dissolved salts unfit for uses, that is saline water. So this saline water is option C. Water devoid of all types of mineral ions, that is D, mineralized water. So this one is D. And purest form of the natural water coming directly from the atmosphere, that is rain water. So it is E. So correct order is D, E, A, C and B. Option D. Option D is the correct answer. Let's see the question number 14. When water gets converted to ice, its volume increases, decreases, remains the same, initially decreases and then increases. The option B is the correct answer, increases. Volume increase hoga, that means density decrease hogi. That's why ice floats on water. Let's see the question number 15. Few steps are given below to separate the salt from sand.
अरेंज द गिवन स्टेप्स इन अ करेक्ट सीक्वेंस। हमारे पास भी मिक्सचर है किस किस का, सॉल्ट प्लस सैंड का, हमको इन दोनों को सेपरेट करना है। फर्स्ट वन इज डिकेंटेशन इज डन, सेकेंड वन इज वाटर इज एडेड टू द मिक्सचर ऑफ सैंड एंड सॉल्ट। यस, फर्स्ट वी नीड टू एड वाटर, स्टिर द मिक्सचर ऑफ सॉल्ट सैंड एंड वाटर। यस, सो दिस इज स्टेप वन, देन इट इज स्टेप टू। ओके, उसके बाद में क्या करेंगे, हम उसका डिकेंटेशन करेंगे। डिकेंटेशन करेंगे उससे क्या होगा, ये जो हमारा सैंड है वो सेपरेट हो जाएगा। सो दिस इज स्टेप थ्री, एंड लास्ट वन हम क्या कर देंगे, वाटर का इवोपरेशन कर देंगे, द रिमेनिंग थिंग विल बी द सॉल्ट। सो दिस इज अ स्टेप फोर। ओके, सो द करेक्ट ऑर्डर इज, फर्स्ट वन इज, सबसे पहले हमने क्या करेंगे, सबसे पहले हम करेंगे वाटर इज एडेड टू द मिक्सचर ऑफ सैंड एंड सॉल्ट। सो सेकेंड, देन थर्ड, देन दिस वन डिकेंटेशन फर्स्ट, एंड द लास्ट वन इवोपरेशन फोर्थ। सबसे पहले हमने क्या किया, सबसे पहले हमने सेकेंड स्टेप करी, ये वाली स्टेप करी, मिक्सचर और सॉल्ट में हमने क्या ऐड कर दिया, वाटर ऐड कर दिया। उसके बाद में हमने क्या किया, उस मिक्सचर को स्टर किया, उसके बाद में हमने उसका डिकेंटेशन किया, एंड द लास्ट वन में हम इवोपरेशन किया। सो द ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर। Let's see the question number 16. In an accident at a factory, some nitric acid was spilled. Which substance, when added in excess, would neutralize the acid without leaving an alkaline solution? First one is ammonia gas, NH3 gas. Okay. Aqueous sodium hydroxide, that is NaOH. कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3, वाटर H2O। सी, फर्स्ट वन इज अमोनिया गैस, फैक्ट्री में स्पिल हुआ है, वहां पे गैस को यूज करना इज नॉट ए गुड ऑप्शन, सो लेट्स मेक इट रॉन्ग। सेकेंड ऑप्शन NaOH, यस वी कैन यूज NaOH प्लस HNO3, नाइट्रिक एसिड जो स्पिल हुआ है दोनों रिएक्ट करके बनाएंगे, NaNO3 प्लस H2O, यस वी कैन यूज दिस ऑप्शन। ऑप्शन भी हमको माइंड में रखना है कि ऑप्शन भी हम कर सकते हैं, काम में ले सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन इज CaCO3, कैल्शियम कार्बोनेट, वो भी नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्ट करके बनाएगा, CaNO3 होल ट्वाइस प्लस CO2 गैस प्लस H2O, ये चीज भी हम काम में ले सकते हैं। वाटर को वहां पे लेना फ्रूटफुल नहीं है, क्योंकि वाटर उसको डाइल्यूट करेगा, लेकिन स्टिल डिवीजन एसिड तो कुछ ना कुछ हार्मफुल इफेक्ट तो रहेंगे ही रहेंगे। अब अपने को इन दोनों ऑप्शंस में से एक चीज सोचनी है, NaOH एंड CaCO3 में से क्या काम में लेना है। सो NaOH इज स्ट्रॉन्ग बेस, ये भी कहीं ना कहीं अपने को हार्म कर सकता है, स्ट्रॉन्ग बेसिस ऑफ कोरोजिव इन नेचर। लेकिन CaCO3 एक सॉल्ट है जिसका कॉमन नेम मार्बल, चौक पाउडर है, लाइम है, स्टोन है, हम इसको अगर यूज लेंगे तो अपने को सॉल्ट मिलेगा, यानी कि एसिड का इफेक्ट तो न्यूट्रलाइज हो ही गया, और साथ में जो थिंग बच रही है वो कोई हमारे को नुकसान नहीं कर रही है, दैट इज नॉट गिविंग एनी हार्म टू अस। सो ऑप्शन सी, कैल्शियम कार्बोनेट का यूज करना सबसे बेटर रहेगा। सो द ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर। 17. लुक एट द फॉलोइंग रिएक्शन एंड चूज द करेक्ट स्टेटमेंट। CaOH होल ट्वाइस प्लस CO2 दैट गिव्स CaCO3 प्लस H2O। CO2 टर्न्स लाइम बिटम मिल्की, यस। यहां पे क्या होता है, इस लाइम वाटर CaOH होल ट्वाइस के साथ में CO2 गैस जब रिएक्ट करती है तो ये CaCO3 बनता है, इनसॉल्युबल CaCO3 का फॉर्मेशन होता है, जो कि वाटर में इस तरह से होता है कि अपने को दिखता है कि कलर कैसा हो गया, मिल्क के जैसा व्हाइट हो गया, व्हाइट कलर इनसॉल्युबल कैल्शियम कार्बोनेट इज फॉर्म्ड, यस CaCO3। इट इज अ फिजिकल चेंज, नो, एज न्यू सब्सटेंसेज आर फॉर्म इट इज अ केमिकल चेंज, एंड द लास्ट ऑप्शन बोथ ए एंड बी, सो दिस ऑप्शन डी इज द करेक्ट
answer. Both statements A and B are the correct answer. See the question number 18. What happened to water table if a large area is covered with construction activity? So water table obviously बात क्या होगी? Decrease होगी. Water table है क्या? Water table एक ऐसा level है जहां से underground water start होता है. Construction area ज्यादा है तो obviously बात तो water का ज्यादा use करेंगे. तो water table यानी कि जो water का level है वो decrease होता जाएगा. So the answer is it becomes less. Option A. Let's see the question number 19. Which of the following statement is incorrect for a chemical reaction? Okay. Heat may be given out but never absorbed. No. Incorrect statement. देखो, दो टाइप की reactions होती है, exothermic and one is endothermic. एक्जोथर्मिक रिएक्शन में हीट इवॉल्व होगी एंड इन एंडोथर्मिक रिएक्शन में हीट एब्जॉर्ब होगी. सो हीट इवॉल्व होगी तो यहां पे टेम्परेचर बढ़ेगा, इधर टेम्परेचर डाउन होगा. सो फर्स्ट स्टेटमेंट इज क्लियरली रॉन्ग. साउंड में भी प्रोड्यूस, यस, कुछ रिएक्शंस ऐसी होती है जिसमें साउंड प्रोड्यूस हो सकती है. कलर चेंज में टेक प्लेस, यस, कुछ केमिकल रिएक्शंस ऐसी होती है जिसमें कलर का चेंज भी हो सकता है. गैस में भी इवॉल्व, यस, कुछ रिएक्शंस ऐसी होती है जिसमें गैस इवॉल्व होती है. सो द ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर. लेट्स सी द लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20. अ सॉल्यूशन चेंजेस द कलर ऑफ टर्मरिक इंडिकेटर फ्रॉम येलो टू रेड. द सॉल्यूशन इज टर्मरिक येलो कलर का होता है. जब अगर हमने उसको किसी एसिड में डाला तो वो येलो ही रहेगा. किसी बेस में उसको डिप किया टर्मरिक को तो वो रेड कलर का हो जाएगा. और किसी न्यूट्रल सॉल्यूशन में उसको डिप किया तो वो येलो ही रहेगा. सो लेट्स सी द ऑप्शंस. Turns to red, so it is the basic solution. Option A is the correct answer.